सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग फ़ोन में आप कीबोर्ड का जो साउंड होता है, अगर वो ऑन है तो उसे आप लोग बंद कैसे करेंगे। ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो यहाँ पे सिंपल आपको जाना होगा सेटिंग्स पे, एंड सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना होगा साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है, इस पर आप लोग क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस आता है। तो देखिए यहाँ पे आपको सैमसंग कीबोर्ड मिलता है। ठीक है। तो ये अगर ऑन है आपका सैमसंग कीबोर्ड का जो ऑप्शन साउंड वाला वो ऑन है तो सिंपल आप इसको ऑफ कर दीजिएगा। और वाइब्रेशन भी जो है सैमसंग कीबोर्ड का अगर ऑन है तो सिंपल आप इसको ऑफ कर दीजिए। ठीक है। जैसे आप लोग यह दोनों ऑप्शन को ऑन करते हैं तो आपका सैमसंग के कीबोर्ड का साउंड भी ऑफ हो जाएगा और वाइब्रेशन भी ऑफ हो जाएगा। ओके। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।